एक मिनट टच करा बेटा, आगे आ जा। ये मैंने टच किया, ये इसका नॉर्मल साउंड है बेटा। यहाँ पे जाके देखा, लौंडे तुमने तो बेकार है, यहाँ पे बस रोक कर यहाँ पे साउंड दिखा। ये तो इसका नॉर्मल साउंड है, ये इसका नॉर्मल साउंड है। और अब मैं इसे रैप करूँगा बेटा, दूर से लेकर दूर से लेकर हाथ खड़ा होकर। अब क्या है, ये जो गाड़ी है ना, ये जो बाइक है, ये जो जहाज़ है, ये मेरा है। साली का खूब एक्सलेट करूँ, इंजन फाड़ दूँ एक्सलेट कर करके, मेरी है। अब मुझे सुकून है। तो आपने सुना होगा, अगर आपको इसमें कुछ और भी देखना है, कुछ और भी सुनना है, तो अपने भाई को खाली कमेंट में लिख दो कि भाई इसकी ये चीज़ और हमें देखनी है, ये चीज़ और सुननी है, बता देना भाई आपकी बाइक है, तुरंत स्टार्ट करूँगा, तुरंत